अरे आज हमारे घर पे रोटी नहीं बनी क्योंकि जो हरकत आज हमने की थी ना, मम्मी ने मना कर दिया रोटी बनाने से। जैसा आप सभी को पता है कि समर वेकेशन चल रहे हैं, तो घर बैठे मेरा बड़ा भाई और छोटा भाई मम्मी को हमेशा हुक्म दे देते हैं। बड़ा भाई कहता है कि जो कुछ मर्जी हो जाए, मैं तो दम बिरयानी खाऊंगा। मम्मी ने हाथ में जुत्ती निकाल ली और बताने लगे कि आज तुझे कहाँ से बिरयानी याद आ गई। और छोटा भाई कुत्ते की तरह भागता हुआ आया, अरे मम्मी बिरयानी नहीं मुर्गा बना दो। और फिर जो मम्मी ने उसको कहा ना, आप सुन के हंस लोगे। मम्मी ने कहा अपनी टांग आगे कर, तेरी टांगी काट कर तुझे उसका बना के दे देती हूँ। मैंने तो अपनी चलो खुद बना के खा ली। आप बताओ कि अगली रेसिपी कौन सी